Professor D.K. Mukharia from Criminology Department. Welcome back to your own university. Professor H.S. Maheshwari, who is also from the same department, and they are also sitting together, so nice to see them together once again in this auditorium. Professor H.S.S. Vaish from the English Department. We welcome you to this university. Professor H.S. Sodhi from the Political Science Department. Professor Sodhi from the Political Science Department. Please keep sitting. I just wanted to welcome you. In person, Professor Keval Jain from the Economics Department. Welcome to the university. Professor Suresh Acharya from the Hindi Department. I'm so happy that he's constantly in touch with the university and he is also guiding us in many affairs. Professor R. Nath from the Physics Department. Welcome you so much to your very own university. Professor A.K. Raizada from the Zoology Department is here. Welcome to this university. And this name is not mentioned, it has not been ticked because, but since I know Professor D.P. Gupta personally, so welcome to this department. Since I am linked up with Sagar University with the invitation of Professor D.P. Gupta only way back, when he invited me once upon a time, when I was an associate professor, to deliver an invited talk in a refresher course here. आपने मुझे उस समय बुलाया था तब मैंने सागर की पहली बार शक्ल देखी थी कि यूनिवर्सिटी कैसे आई फेल्ट रियली वेरी एक्साइटेड दैट आई हैव बीन इनवाइटेड टू मध्य प्रदेश बिकॉज आई वाज एन एसोसिएट प्रोफेसर देन सो आई फील सो हैप्पी दैट सो मेनी ऑफ द सीनियर टीचर्स आर प्रेजेंट हियर एंड ऑफकोर्स प्रोफेसर सुबोध जैन क्योंकि इनको तो मैं अभी भी ऐसे ही मान रही थी कि ये अभी भी डिपार्टमेंट में ही हैं Because I have been visiting the zoology department as I myself am a zoologist of Dr. Hari Singhal University in the past. And of course, we have our very own teachers who are right now serving in the department. We have our directors, we have our deans, we have the heads, we have our professors, associate professors, and also assistant professors, some contractual teachers, guest faculties. And also I see the young students because I feel teacher हमें किसने बनाया इन छात्रों ने ही तो बनाया तो मैंने प्रोफेसर कठैल से कहा कि कुछ छात्रों को भी तो बुलाइए नहीं तो टीचर होने का एहसास नहीं आता जब तक हमें छात्र नहीं देखता है so welcome to all the students because I remember since I was a founder member of a very new university and I joined the university in February And from February to May, we were just preparing for the students to come. लगता ही नहीं था कि हम टीचर हैं जब एडमिशन्स हुए और मई जून में छात्रों ने एडमिशन लिया तब वो भावना जागी कि हम भी एक शिक्षक हैं इस विश्वविद्यालय के सो आई फील दैट इट इज़ बिकॉज ऑफ यू स्टूडेंट्स दैट वी गेट दिस फीलिंग ऑफ बीइंग अ टीचर जैसे एक बच्चा घर में पैदा होता है तभी माँ बाप बनते हैं उससे पहले वो सिर्फ एक स्त्री और पुरुष होते हैं इसी तरह से एक किसी भी शिक्षण संस्थान में जब तक हमारे छात्र छात्राएं नहीं आते तब तक हमें शिक्षक बनने का बोध नहीं होता है एक तरफ हमारे इतने सीनियर टीचर्स हैं और दूसरी तरफ हमारे पास जैसे प्रोफेसर कठल ने कहा कि वी हैव अ नंबर ऑफ यंग टीचर्स हु हैव जॉइन दिस यूनिवर्सिटी डॉक्टर रजनीश अग्रहरी If he is here, he has, I think, joined the Department of Education. Dr. Naveen Singh, Dr. Pushpita Rajawat, Dr. Megha Das, Dr. Savan Kumari, Ms. Chintan Unmay, Dr. Shiv Shankar Yadav, Dr. Anupi Samaya. They have joined in the Department of Education. In addition to them, there are some contractual teachers also in the Department of Education. Aparna Srivastav, Mr. Akhand Sharma, Dr. Ramakant, Dr. Yogesh Pal, Shri Shiv Shankar Yadav, they are all in the Department of Education on contractual basis. Isi ke saath, environmental science mein we have a few new teachers, Dr. Mukesh Kumar Kamal, yes, he is here, and he has come all the way from Punjab to join this university. Dr. Amit Kumar
also in environmental sciences. As far as I remember, I think you're from Delhi. Yes. Dr. Shweta Sharma, environmental sciences. I think she's from Allahabad. As far as I remember, agar mujhe us samay ka yaad hai jab aapka interview hua tha. Dr. Satyam Verma, he is also from the Department of Environmental Sciences. And for our senior teachers, this department has been started from this year. And these are the new appointees who are present here. And similarly, Vedic Studies Department has also come into existence with Dr. Ayush Gupta, he's also here, and Ms. Shivani Khare. So since it is a department of Vedic Studies, we have one person in Vedic Mathematics and the other is in Sanskrit. So this department has also started from this year, and we are having courses, UG, PG and PhD programs in Vedic Studies. तो ये जो मैंने आपके सामने नाम रखे वो बहुत ज़्यादा हो सकता है आपको लग रहे हो ज़रूरी नहीं थे, लेकिन मैं समझती हूँ बहुत ज़रूरी थे वो. अच्छा, मैं आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ मैं भूल गई कि एक तरफ जहाँ वी हैव सो मेनी सीनियर टीचर्स एंड सम यंग टीचर्स हु हैव जॉइंड ऑल्सो, एंड ऑल्सो लाइक प्रोफेसर कटहल सेड, दिस प्रोसेस इज कंटिन्यूइंग. एक एसोसिएट प्रोफेसर ने आज ही ज्वाइन किया जैसे इन द डिपार्टमेंट ऑफ फिलोसफी, ये आज ही के, तो ये प्रोसेस कंटिन्यू कर रही है. और कुछ लोग अभी लिफाफे में बंद भी रखे हुए हैं, तो शायद थोड़े दिनों बाद वो भी यहाँ इसी गैदरिंग में शामिल हो सकते हैं. तो एक तरफ वेयर ऑन वन हैंड वी हैव सच सीनियर टीचर्स हियर इन द यूनिवर्सिटी जो अभी भी हैं, और आप जैसे लोग जो आज यहाँ यूनिवर्सिटी में आए हैं. We have the not so senior teachers जो हमारे यहाँ अभी भी काम कर रहे हैं. We have the very young teachers, और कुछ जो छात्र छात्रा पीछे बैठे हो सकता है कल वो भी टीचर बन के फिर यहीं आ जाएँ. और खुशी की बात ये कि आज हमारे मुख्य अतिथि जो हैं वो भी यहीं के टीचर रहे हैं. तो मुझे ऐसा लगता है कि ये तो पूरा एक ऐसा इंडिजिनस एक एनवायरनमेंट यहाँ पर बन गया है जहाँ सारे टीचर्स इधर देखिए तो टीचर्स, उधर देखिए तो टीचर्स, पीछे तो शायद बनने वाले टीचर्स, और उधर डॉक्टर हरि सिंह गौर बैठे हुए हैं जिनका एक सपना था, वो ये चाहते थे कि ये यूनिवर्सिटी ग्रो करती रहे. सो आई फील वेरी हैप्पी दैट टुडे एटलीस्ट फ्रॉम दिस फोरम वी कैन से दैट द यूनिवर्सिटी इज इन अ ग्रोइंग स्टेज, जहाँ इस समय भी लगातार हम लोग उस एक स्टेज पर हैं जहाँ हम लोग प्रोग्रेशन की तरफ हैं, और दिन प्रतिदिन कुछ न कुछ टीचर्स के, कि आज टीचर्स डे है तो टीचर्स के बारे में तो बोलना ही है. तो वी हैव अ वंडरफुल टॉक अभी जो प्रोफेसर त्रिपाठी ने आपके सामने प्रस्तुत की. बहुत सी चीज़ें ऐसी जो हमारी भारतीय शिक्षा प्रणाली है उसके बारे में उन्होंने बहुत कुछ आपसे चर्चा की. उन्होंने कहा कि मैं बहुत एक सिस्टमेटिक प्रेजेंटेशन दूँगी. प्रेजेंटेशन तो है मेरे पास रखा हुआ, आप कहें तो मैं प्रेजेंटेशन भी दे सकती हूँ, लेकिन अगर आप कहें तो मैं चर्चा भी कर सकती हूँ, जैसी आपकी इच्छा हो. बहुत बढ़िया. तो शर्मा जी ने कहा है कि हम चर्चा, आज वो एक्साइटेड भी बहुत हैं, और आज उनकी बात माननी भी पड़ेगी क्योंकि बहुत दिन से वो कह रहे थे मैडम मैं डिपार्टमेंट में अकेला हूँ अकेला हूँ, अब वो ये कह भी नहीं पाएंगे. आज से उनकी सारी बहानेबाजी सारी ख़त्म कि मेरे पास मैडम आपने काम भी बहुत दे दिए हैं, डिपार्टमेंट में भी अकेला हूँ, अभी मुझे एडमिशन कराना है, अभी आप कह रही हैं कि स्क्रीनिंग करा दो. तो अब ये आई थिंक ही कैन डिवाइड हिज वर्क, एंड आई एम श्योर दैट द कोलीग व्हिच हैज बीन एडेड विल शेयर योर रिस्पांसिबिलिटीज. तो आज हम जो कह रहे हैं कि चर्चा करिए, तो हम थोड़ी सी, हालांकि चर्चा बहुत ज़्यादा नहीं करनी चाहिए बिकॉज वी आर टुडे मोर इंटरेस्टेड इन फेलिसिटेटिंग आवर सीनियर टीचर्स हु आर हियर, एंड इफ वी हैव टाइम फॉर सम मोर इंटरेक्शन बिटवीन ऑल द टीचर्स हियर विच आर प्रेजेंट, जो इस डिपार्टमेंट में अभी ऑफिशियली वो नहीं है लेकिन आज यहाँ पर आए हैं, और जो हमारे टीचर्स यहाँ पर आज मौजूद हैं. मुझे लगता है जब हम लोग ये चर्चा कर रहे थे, प्रोफेसर कटहल ने कहा कि प्रोफेसर त्रिपाठी कुछ पारंपरिक शिक्षा के बारे में बात करेंगे, अबाउट द इंडियन नॉलेज सिस्टम, एंड मैडम आप किस पर बोलेंगे, मैंने कहा जिस पर कहें हम बोल देंगे. तो कुछ बिंदु आए, वैसे अगर आपकी कोई अगर चॉइस है मैं 10 मिनट उस पर भी बोल सकती हूँ, और नहीं तो जो इन्होंने मुझसे कहा है कि आप फ्यूचरिस्टिक रोल ऑफ टीचर्स इन फ्यूचरिस्टिक इंडिया, तो वो भी हम चर्चा कर सकते हैं क्योंकि ये भी. और लीजिए फिर शर्मा जी की ओपिनियन आ रही है बार बार, और बार बार उन्हीं की माननी पड़ रही है. चलिए, तो फ्यूचरिस्टिक इंडिया दैट इज़ व्हाट डू वी हैव टू लुक इन टू फ्यूचर,
कि अगर हम फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं, और मैं वहीं से शुरू करती हूँ जो मैंने अभी प्रोफेसर जी पी गुप्ता का नाम लिया, कि जब इन्होंने मुझे इनवाइट किया था तो देन इट वॉज एन एकेडमिक स्टाफ कॉलेज में जो इज प्रेजेंट हियर, और उसके शायद ये उस समय कोऑर्डिनेटर थे, मुझे ठीक से याद नहीं, तो उन्होंने मुझे एज कोऑर्डिनेटर ऑफ दैट सेंटर इन्होंने मुझे इन्वाइट किया था. अब आज की स्थिति में वी हैव अ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट सेंटर जिसमें एक डायरेक्टर अपॉइंटेड है और वो भी यही काम कर रहे हैं कि हम कैसे अपने टीचर्स को रिसोर्स डेवलपमेंट स्ट्रेंथनिंग नो योर स्ट्रेंथ्स और कैसे हम उनको और ज़्यादा स्ट्रांग कर सकते हैं. आज सुबह टुडे इज टीचर्स डे एंड आई थिंक मैनी ऑफ यू मस्ट बी नोइंग बट सिंस इट वॉज एन इवेंट विच वॉज ऑर्गेनाइज बाई द एजुकेशन मिनिस्टर जिसमें UGC के चेयरमैन भी थे और हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर्स को, तो ये मैंडेटरी हो जाता है कि जब भी एजुकेशन मिनिस्टर का कोई प्रोग्राम हो ऑफकोर्स आई ऑल्सो अटेंडेड द प्रोग्राम. सो आई फील वेरी हैप्पी दैट अब इसमें फिर से एक रिवोल्यूशन आया है और आज के बाद अब इसे हम ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट सेंटर नहीं कहेंगे, अब हम इसे कहेंगे मदन मोहन मालवीय टीचर ट्रेनिंग सेंटर. आज से इसका नामकरण बदल गया है. तो नाउ वी हैव टू लुक इनटू द फ्यूचर और इसके जो मैंडेट्स थे, लाइक द मैंडेट्स आई एम स्ट्रेसिंग ओनली ऑन एकेडमिक स्टाफ कॉलेज बिकॉज दैट इज रिलेटेड टू द डेवलपमेंट ऑफ द टीचर्स और उन टीचर्स के प्रोग्राम के लिए. जब प्रोफेसर गुप्ता ये प्रोग्राम कराया करते थे, मैं इनका नाम इसलिए ले रही हूँ क्योंकि इन्होंने मुझे बुलाया था, आई वॉज एसोसिएटेड विद दैट, और भी आप लोगों में से होंगे जिन्होंने कराए होंगे ये प्रोग्राम्स. तो वो उस समय जो था, उस समय टीचर्स आया करते थे, यहाँ पर रुका करते थे 21 दिन के लिए, एक ट्रेनिंग प्रोग्राम हुआ करता था और उसमें टॉक्स दिए जाते थे, इंटरेक्शन होता था. उस समय भी रिसोर्स पर्सन और पार्टिसिपेंट्स का इंटरेक्शन हुआ करता था. अब जब HRDC बना तो उसमें भी इस तरह के प्रोग्राम हुए, बट देन कोविड टॉट अस समथिंग कि अब ऑनलाइन हो जाओ, तो ये प्रोग्राम तब से ऑनलाइन ही चल रहे हैं और इसमें रेगुलरली यहाँ हमारी यूनिवर्सिटी में भी ये सब प्रोग्राम चल रहे हैं. बट नाउ सिंस द इंसेप्शन ऑफ द नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, वी हैव स्टार्टेड थिंकिंग फोकसिंग मोर ऑन टीचर डेवलपमेंट बिकॉज अर्लियर भी टीचर का क्या रोल है, हम लोग यही कहते थे कि टीचर आएगा, जो कोर्स दिया गया है वो कोर्स पढ़ाएगा, एग्जामिनेशन होंगे, इवैल्यूएशन होगा, छात्र को हम डिग्री देकर और छात्र चला जाएगा. अब NEP 2020 आई और इस NEP 2020 में आई थिंक ऑल ऑफ यू मस्ट बी अवेयर दैट इट इज़ अ स्मॉल डॉक्यूमेंट, बना तो था 250 पेज का था. इंसिडेंटली आई वॉज इन्वॉल्व एट दैट स्टेज ऑल्सो वेन दिस NEP वॉज बींग फ्रेम्ड, हम मीटिंग्स पर जाया करते थे. तो उसके बाद जब ये ड्राफ्ट पॉलिसी बनी एंड इट वॉज सर्कुलेटेड फॉर कमेंट्स, About 2 lakh of comments were received from all over the country. अब वो उन 2 lakh जो comments आए थे, suggestions आए थे, उनको compile करने के बाद ये हुआ कि 250 पेज की तो बहुत बड़ी है, इसको थोड़ा सा कंसाइज करना चाहिए. तो ये now the NEP which you have in your hands is in concised in 62 pages, और इन 62 pages plus 3 pages उसमें abbreviations के, appendix के, तो पूरी 65 pages की छोटी सी एक booklet है जिसमें 27 चैप्टर्स हैं और इन 27 चैप्टर्स में यू हैव द स्कूल एजुकेशन एज वेल एज हायर एजुकेशन. अब स्कूल एजुकेशन और हायर एजुकेशन इसमें मैं अक्सर सोचा करती बिकॉज आई वाज ऑलवेज एसोसिएटेड विद हायर एजुकेशन. तो जब हमारे छात्र छात्राएं यूनिवर्सिटी में आते थे तो कभी कभी लगता था कि अब हम इनमें क्या करें, ये तो हमारे पके हुए आम यहाँ पर आए हैं, what they have done in their primary stages, we cannot do anything about it. Because अब उनकी roots वैसी बन गई, हम कितना बदलाव लेकर आए हैं, हम और हमारे MSc का ही प्रोग्राम हुआ करता था, UG भी नहीं था, तो हम उस स्टेज में बच्चों में कैसे बदलाव लेकर आए. बट नाउ वी हैव अ वेरी इंटीग्रेटेड सिस्टम एंड दिस इंटीग्रेटेड सिस्टम टॉक्स अबाउट स्कूल एजुकेशन एज वेल एज इट टॉक्स अबाउट हायर एजुकेशन एंड देयर इज एन इंटीग्रेशन बिटवीन दीज टू, दैट इज वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम द कंसेप्ट of holistic development of the students right from school education. ये एक बहुत अच्छी बात है NEP 2020 में. तो इसमें स्कूल लेवल पर ही कि हम छात्र छात्राओं को कैसे अलग अलग डिसिप्लिन में हम उनको नॉलेज दे सकते हैं, स्किल डेवलपमेंट जिस पर बहुत फोकस दिया गया है NEP 2020 में, तो वो दैट बिगिंस राइट फ्रॉम द स्कूल स्टेजेस एंड देन इट प्रोसीड्स ऑन टू हायर एजुकेशन ऑल्सो. और यहाँ पर भी For our elder teachers, I would like to say that our entire team has worked very hard. Doa baithe hue hain, inke office ke through ye sara kaam hua hai
And today we have 34 of these skill-based courses which have become mandatory for our NEP program, which are being implemented in the university. You see, there is a 32 ability enhancement courses hai, AEC and SEC, jo, in unhone naam diya hai, usme hamare syllabus mein